राम राम बेटा, राम राम है। मैं थाने करवा चौथ की कहानी सुनाऊँ। आ चौथ है जकी लंबो सुहाग हुए, अच्छी तरियाँ घर में संपत्ति रहे, पति की उम्र मोटी हुए, घर में अंधन लक्ष्मी बापरे, एर कोई निर्धन्य हुए तो बिंगे धन बापरे, नि पुत्र है तो पुत्र बापरे। तो आ चौथ माता बहुत ही अच्छी वे, इंगो व्रत राखो तो इंगो व्रत राखना चाहिए बेटा थाने। सब देवता से आगे आप गणेश जी महाराज की पूजा करा, तो ओ गणेश जी महाराज को ही व्रत है करवा चौथ को। इंग माँ आपके पति की उम्र लंबी वे, घर में संपत्ति बाप रे, सुख संपत्ति रे। तो लुगाई गए तो सुहाग को ही श्रृंगार है बेटा, सुहाग नहीं है तो लुगाई को कोई जीवन ही दरकार है। तो ई खातर वो व्रत राखीजे तो बहुत ही अच्छो व्रत है बेटा। ओ सारी प्रेम हो व्रत राखियो, बहुत अच्छो व्रत है करवा चौथ को। अचौथ माता की कहानी है बेटा। अचौथ माता की कहानी आप कैमी सुना, कैमी व्रत रखा के लंबे सुहाग की खातर रखा। भी सुहाग बाग बने हो रे लुगाई गो तो सोनी गोर बरगी रे लुगाई, सुहागे लारी लुगाई गो श्रृंगार है। तो अचौथ माता की कहानी है बेटा। कहानी मेरी पूरी सुनियो, ध्यान लगा के आगे शेयर करियो, लाइक करियो, मेरे चैनल से गए जुड़ियो। अब मैं थाने कहानी सुनाऊँ चौथ माता की। तो सात दिराणी जिठानी एक बंगे नणंदी, छोटी नणंदी वह भाभियाँ तो ले बापड़ी व्रत रखी वह तो सुहागणी, अर बा जाने कोनी अर ही तो बा ब्याहड़ी, पर छोटी उम्र में ब्याह दिया गए, छोटी ने फेरा दे देन तार पाँच पाँच चार चार साल गालता कोनी, जवान होती जना भीर करता। तो बा कह ना भाई भाभी कह मारो ब्याह करड़े तो ब्याह तो मेरे ही करड़े, मैं तो आप व्रत रखूँगा। कह बेटा तू छोटी है तेरू रह कोनी। कह ना मेरी भाभी रख है मैं ही रखूँ। बन तो व्रत रख लियो, व्रत रख लियो तो आप गए वह तो लिए ही आपकी माटी चौका पोली कर लिया, कहानी सुन ली नणंदी सुन ली। तो भाई यहाँ देखा टाबर है इन आप सह घर पहली करावा, तो अच्छी तरिया फल फलोट खुआ दिया भी नणंद ने कहानी कह दी, ए लाड प्यारों भी ने रख है वह बुरजाइया। तो वह फल फलोटों के वह टाबर ही एर भूख लग गई, दिन ढल्यो नणंद भाई तो कलम लाई जगी, कलम लाई जगी जना बह कह अब के करा, आ तो टाबरी धक्को करके रख लियो एरा कलम लाई जगी अभी ने के देवा कह। भाई कह कह अब थे या करो तू तो माँ भोजन मना, अर मैं जाऊँ टिब्बे को ले जागे आग जगाऊँ, अर तू टिब्बे पर बैठ के चालनी ले गए भाई ने चांद दिखाल दे कह, जो आप कह इन्हें भोजन करा दिया आ टाबर है कह। अंगुत के है तो रोज ही व्रत रखे जो ए तो आपकी सत्तु रेजी सी आ टाबर है। तो एक भाई तो आपकी डिब्बे के परले पास जा गया आग बाल दी, माँ भोजन बनाने लग गई, अर बुरजाइया मेंगी तैयारियाँ करे जिमाणेंगी। अर एक भाई टिब्बे पर चालनी ले के बैठ गए और एक भाई आयो, सात भाई आ कह भाई चाल चांद उग गयो अपने अर्घ लगा ले कह। कहजे भाभी अपना चांद उग गयो आप अर्घ लगा लिया। कह ना भाई छोरियाँ वो चांद उग गए, भगवान का चांद तो मोड़ा गो गो मैं तो अर्घ कौन लगावा थे ही लगा लियो। कह माँ भाभी अर्घ लगावाई कोनी, भाभी के सगे मैं कहानी सुनी सगे ही अर्घ लगाऊँ। अर कनी बेटा छोरियाँ वो चांद उग गया तू ही अर्घ लगा ले। तो बात आपके लोटो डालिए ही अर आगे आगे माँ थाल परोस दियो, अर भाई आगे थाल आगे मेल दियो, पानी का लोटो मेल दियो, धूपियो लिया दियो। ले भाई तू अपने व्रत खोल ले, धूपियो खे दे तेरो चांद उग गयो। तो पेल पोत आप गए धूपियो खे गए, एर माँ बहन जिमन लग गई जना बाल आ गयो। कह देखी बिया कह आज मऊ रसोई बनाई है, जो कह माँ बाल रान दिया। कह भाई थेती जनिया सिर धोया कोई बात नहीं, आ गया काट दे ओ कोई जो टाल दे। दूसरो मोरियो लेन लग गई ना मखी आ गई। कह भैया देखी से भोजन को के जिमो के मऊ कुकर बनाई है किठा कह, कोई बात नहीं वो टाल दे भाई और जिम ले तू। तीसरो मोरियो लेन लगी ना मुँह में ही कौन गयो, इतने में पति की सुनावनी आ गई। कह भाई थर जुआई विश्रामी ज गयो एर छोरी ने गाल दियो एर लेन आया कह। ले भाई दिन में चांद उगायो तो फोड़ा पड़ गया अब के करा। तो थाली गए माँ वो टक्को जद मेल है, कह भी आप कहानी सुना आजकल 10 रुपया मेलन लग गई, पहला भाई दुवानी चुवानी शे होता बह मेलती लुगाइया।
तो वो आपके टक्को में लिड़ो जो ना माँ बोली ले बेटा वो सोना को टक्को है ते पेल पोत बर्त रखियो जो मैं सोना को टक्को में लियो बन तन्ने बर्त फड़ा पियो को नहीं वो तेरे पल्ले बंधू जो तन्ने आक बोझो कोई बंदो कुत्तो बिल्लो जानवर कोई वह तो तू सारा के पगा लागती जाई कह जो तन्ने इं कह नहीं छेड़ियो सुपतियो तेरे भाइयों का सुख देखी तेरे पीर का सुख देखी बिन्ने ना दे कोई तो नहीं कह देनी कह भी छेड़ियो सुपतियो तू तेरे साईं का सुख देखी बिना सोना टक्को दे दई कह तू अले भाई उड़ जा कह तो भी बेटी ने तो भीर कर दी अरे वाह बेटी तो सागे भाई जावे रोनती जावे पल्ले बांधेड़ो वो भोजन तो है जी रे गो कौन जिमी जो सारा का पगा लागती जाओ आगे कठा भाई गाड़ी नी मोटरी नी का तो ऊँट हर का पगा तो पगा ही चालिया जावे तो जानता जानता ठेठ बारना का पुगी तो सारा पुगे जकांगा पगा लागे जका ही कह भाई तेरे भाइयों का सुख देखी तेरा पीर का सुख देखी माँ बाप का सुख देखी तो इं के बोकरिया के बोकरिया छोटी सी नणद बारने गागे खड़ी खड़ी रोए अरे वो आपके पूड़िए पर सुनाएडो अरे डीका भी ने नुहा दुआगे भी आज तिंग रथी चका तो वह नणंद की आई बाज के सामने ले भई मेरी भाभी आ गई टाबरी कोड करके आ गई वह आपकी बिंगे पगा लागी जो वह नणंद कह सीढ़ियो सुपुतियो तू मेरे भाई का सुख देखी भाभी मेरे भाई तो पूड़िए पर सुना दियो आंगने में सुते ना जो जा गए वाह अरबिंग पगा हाथ लगा गए अरबिंग कन्ने बैठ गई वह कह भई मुँह दिखा दियो बिना खड़ी करो जो को आप चक्का ही ने जो को लासे डे लगावा कह अब के नडी की बोकर छोगा जन वाह कह मैं चक्कन कौन दियो क चक्कन कौन दी गो के करेगी कह छड़ जे गो कह बाजी गई नणंद माँ मेरी भाभी आई है मन सोने को टको दिए कह देख मेरी तो लाल कह आंगणे में पड़ी है माटी बनेड़ी सोने का टक्का बांटा है का बधाई बांटती फिर परने काटो इन्हें का मन तो मुँह ना दिखाड़ो के इन्हें शी ने ब्याई जो का मेरे बेटो विश्रामी जी का वाह गेर बैठ गई कोई भी दीवान पंडित वो बोलियो भाई चौथ माता को दिन है केठा को चौथ को शिराप है और वह तो थे जिद ना करो एरिंग राख ना करो आ कह बढ़ी छोड़ दियो इन सोरे ने कह पंडित जी थे आप बूढ़ा सारा कह गलत करन लाग रहे हो काम के छोड़ दिया हो गल जाएगो सिड़ जाएगो के छोड़ दिया इंगो कह माटी को कह नहीं भाई तो सात कोठरियाँ अंदर आपके बिना कर दी सातों कोठरियाँ का ताला मार दिया कह अब चको तो चको बिना मरन कौन देनो बने चौथ माता आगा आगे फिरे मुरछाई खुआ दी तो सातों ही ताला जड़ गया बन तो आगे चक्कन लग गया पुठी सीढ़ी पकड़ ली पंडित बोलियो रे भाई इन छोरी ने कोई शराप है अर्थे मानो कहड़ो इंगे राख ना करो इन्हें सुना दियो मेल मैं कली जागे तो भाई रोनता कूकता अरबिंग पर बांधेड़ो है जिंग जिमिंग मेल मैं छोड़ी आया तो बाप की कन्ने बैठ गई मंचे के सारे अर वो भी पर सुत्यो तो चौथ तो साल गए माँ चौबीस आवे अंधेरी आवे चाननी आवे बारह चाननिया बारह अंधेरिया चौबीस चौथ आवे तो वह आई चौथ गई चौथ गए पगा लग गए तो भाई नणंद है जकी बस सासू कह दें कह छण सगो रोटियो और नारियली में पानी दे जा कह कले भाभी छण सगो रोटियो एर कह तू नारियली की खोपड़ी में पानी ले ले कह कल्या भाई वह ले गए मोरी माँ कर गिर दिए एक दिन भूखो को रही जनी और साल भर भूखी रहेगी तो वह बैठी भूखी ती सी वह नणंद दे यार वह बैठी रहे अवे चौथ पगा लग अवे चौथ पगा लग कत्ती की चौथ आई आ कत्ती की चौथ आई जनिंग पगा लगी धोलिया धपोलिया करती आई भाइया प्यारी करू अले मणस मारनी करू अले हे त्यारी पापण करू अले दिन में चांद उगाणी करू अले तो वाह कह के भाई मेरी गलती होगी मन्ने ठा कोनी भाइया के लाडे श्री पहल पोत बरत रखियो चौथ माता मने मेरो स्वाग दे दे मुड़गे तो चांद ना दिखा को तो दिन गे तई अर्गी कौन लगाऊँ ना ही भोग लगाऊँ कह अरे तू मेरो सुहाग मने पुठो दे मैं के देखियो है अरे मैं बामण की बेटी हूँ दूसरे के जा कौन सकूँ तो कह मेर कन तो कोनी अरे तू आगे कह मिंगसर की चौथ आ गई बिंग पगा लगी माँ की चौथ टपगी नहीं तो फिर तेने सुहाग को नहीं मिले गोगा कह चंगा भाई तो वह चौथ फिर आई तो बिंग पगा लगी
तो बाद धूलिया दपोलिया करती जाई भाइया प्यारी करो अले गणी बुखाली करो अले गणी पिछाली करो अले त्यारी पापन करो अले बिंगा पग पकड़िया कह भाई मैं तो तने सीध कर दी कह भी माँ गीचो थे तने सुहाग दे सके कह एर और तने कोई सुहाग कौन दे कह जा भाई गणेश जी महाराज की तू चौथ करेगी तो बा तेरो सरजीवन कर सके बिंगो तने सिरा पै एर मेर कने की कोनी मेरा पग छोड़ तो वाह उठ गई तागा आपका डीकता डीकता वाह माली चौथी लुकुटाली फेर आ गई तो वाह तांदीर मेर कांकरार बरसांती आवे जो कोई आँख ही ना उगड़े बाज के बारे निकली निकल गए बिंगा पग पकड़िया कह छोड़ मेरा पग पापण कह परने हो कह तू दुर्शन कह तू दिन में चांद उगा गेर पति ने विश्रामी जी गो रब कह तू मेरे पग और पकड़े कह कुकरी कर चौथ माता अब तू मेरो सुहाग पुठो दे दे अब मैं जिते ना चांद दिशा जिते मैं ना अर्घ लगाऊँ ना मैं भोग लगाऊँ ना मैं अन्न पानी खाऊँ अरे व्रत तेरा जरूर करूँगा पर चौथ माता अब मेरो सुहाग पुठो लौटा दे मने तो मैं बामण की बेटियों दूसरो वर को नहीं कर सकूँ अरे मेरे सागे के हुई मैं तो क्वारंटे पोई तोड़ गए अर जाऊँगा कह मेरे बाप के पिंपली रहेगी मैं तो कह यहाँ करे चिटली आंगली बाढ़ के छिंटो दे ने कह ना माता तू टप जे एरो तो यही रे जी फेरो तो विश्रामी जेगो अब मन जीव तो है जित तो मन सुहाग दे सके तू तो एक आतू बिंगो पग पकड़े रखे एक आतू मने चौथ माता ही बिंगो काटे आंगली रिबा छिंटो दे हर हर कर तो बैठे गो चौथ माता तो आप गे आलमेट हो गया आपका ठिकाने से उठ गई अरबो आपकी सरजीवन हो गयो तो इंगड़ो डोलियो बन गयो फूलांगी सेज बन गई पूलिए पर सुनाएड़ो सीढ़ी बांधेड़ी अरबा बहु तो बैठी पगाने छोरो बैठे सिराने दोनों आपका चौपड़ पासा खेले तो नणन तो गई दिन गई कह लै भाभी छण सगो रोटियो नारियल की खोपड़ी में पानी अर ले ले कर न्या लिया नण दे 36 प्रकार का भोजन है आज मैं दोनों ही जी मिशा कर तो बन दोनों हाथ मांडिया तो सोने को थाल बन गयो चांदी को कचौड़ो बन गयो दही को बरेड़ो वटकियो अर सुनो आपका जल को लोटो बन गयो 36 प्रकार का भोजन बन गया चौथ माता भी ने टूट गई ले गेर बन तो थाली बिचाले मेल दी नण दे खड़ी खड़ी देखा जना भाई सिर पर हाथ फेरियो भुरजाई फेरियो एर बार नणंद आई भाजी नीचे कह माँ मेरो भाई सदा ही पोलिए पर सुत्यो रे आ जनी शिशुनी फुलांगी सेज है रिंगड़ो डोलियो है मेरी भाभी पगाने बैठी है मेरे भाई सिराने बैठे है चौपड़ पासा खेल है ए दोनों हंसन लाग रहे माँ भी नारियल की खोपड़ी को पानी रोटी को तो 36 प्रकार का भोजन बन गया मेरे भाई भाभी दोनों जिमन लाग रहे क्या मिली जाके बैठ सुनाए हो नाम बिंगो है गाम बिंगो है कह नाम तो मेरा गो है गाम बिंगो है कोई आ गया भाई बैठे है बेटा अक्षा बेटा है ठसिड़ गया वो तो अपने सूख गया है 12 महीना हो गया कह ना माँ मेरो ही भाई है सगी है कह तो वो बाप अंध हो गया रोनतो रोनतो बाप कह मन्ने ली चाल बेटा मेरो बेटो है तो मेरी आँखें उगड़ जी सी अरे इन्हें मरन दे पर नह कह इंगे ना मान तो मन ली चाल पकड़ गए तो बाप चढ़े पेड़िया पर तीन पेड़ी रहे हो जद आप गए बेटे को बाला बुग्गी दिशी बेटे की तो बाप आंखें जिम जमान लागो दूसरी पेड़ी चढ़ो तो बाप ने दिसन लागो तीसरी पेड़ी चढ़ो तो आपका बेटो और बहू दोनों बाज बाज के माचा पर खड़िया हुआ अर बाप गए पगा लागे अर बाप है जो बहू गए पगा लागे क्या ससुरा उल्टी गंगागल ने ना हो थे मारा बाप हो मे थारा पगा लाग छा अर मे थारा बेटी बेटा थे मारे पगा क्या मैं लागो क्या बेटा तू मोटी है 12 महीना से गए मेरे बेटे ने सरजीवन कर लियो अर मैं थारू छोटी हूँ मैं बाल गए राख कर दियो अरे बेटे पर तो दूब होगी आवार गए बेटा अब मैंने बता दे क्या के कारण मेरे बेटे ने मुरछा गया के कारण मेरे बेटो सरजीवन हो कह बाबा मैं छोटी छोटी उम्र में मैंने ब्याह दी मेरी भाभियाँ व्रत रखियो मैं कोड करके व्रत रख लियो अर मैं कल मलाई जगी मेरी भाभी भाई ने दया आई जको बा टिब्बे गो ले आग जगा गए चालनी में चांद दिखा दियो मैंने आग गो अर बिंगो में अर्घ लगा गए माँ भोजन बना दियो आगे जिमन लागी जो चौथ माता को सिराप मने लाग्यो
पहले मोरिए में बाले, दूसरे मखे, तीसरे में आपके बेटे की सुनावनी उठ गई। तो बाबा मेरू भोजन ही कौन खाई जो, चौथ माता के सिराप चो मने रंडी पोई आ गयो। तो मेरी माँ सोने वो टको घालियो के जको तो नहीं कह नहीं के छीड़ियो सुपुतियो तेरे साई का सुख देखी, बिना सोने वो टको दे दी। मेरी ननद बार ना खड़ी बने मने इं कहो कि तू मेरे भाई का सुख देखी, मैं भी ने सोना वो टको दे दियो। जद मैं ले गई महल में सोई भी मेरी चौथ माता मने सुहाग देसी, तो जद ही मैं ले गई नीचे उतरूँगा। कच्छे बेटी तू सतगी है ते सतगो व्रत करियो, तो वो व्रत सब ने करना चाहिए। तो मेरो बेटो वो बारह महीनाओं सर जीवन हो गयो। तो ले बेटी अब तेने बता क्यों कर ली जाऊँ मैं बधार गए, तेने छोटी ने ब्याह के छोड़िए मैं तो बेली ले आ तेरी। कह बाबा पेड़ी लगा दे मैं लार ले गेट उतरांगा, और फिर जिसा ब्याह में अभिषेक ढोल ढमका कर गए एर अच्छी तरिया मने घरे बधार गए ले चलो। मैं थारा बेटा बहू रे श्या थे मारा माँ बाप रे श्यो, मैं थाने कमा के घाल श्या थे खाइयो थारी सेवा कर श्या। मैं तो नीचा आयो बाज गए कह चाल मैं जाऊँ कह जो ढोल ढमका लियाँ और गाम ने नू तो दे गया और अपनो बेटो है अपनी बहू है पद बधार गए लिया श्या। कह किसा बेटा है किसी बहू है कहड़ा किता बेटा आवा है किता जावा है। कह तू पुगा माँ पड़े मैं तो मेरे बेटे बहू ने बधार के लिया छूगा मेरो है बेटो। तो कह अभी ने कह मेरे सासू ने कह दे चाम की चोली पेर ले लोग ही कना तान ले, जे बिंगो जन्म देड़ो बेटो है तो बिंगी बत्तीस धार तीस साल बाद में छुटेगी, मेरो ओलो धोड़ो सी बेटे की दाढ़ी मूछ में पड़सी तो मैंने बधार लिए, नहीं तो मैं ये बनवास चले जावांगा बिने तो मैं छोड़ू को नहीं, अब मैं दूसरों किन्ने देखूँ मेरे तो ही है अर्जी करे थाने बधार ले होगा। जद आप गए वो तो लिए हो तो गम गा कह रहे बारह महीनों बिंगो बेटो सरजीवन हो आप चाला। तो एक ने बलावा चार आया सो गम कट्ठो हो गयो, पेड़ी लगा के लार कर बहु बेटे ने उतार लिया। सासू तो नाली मु लोटो भर लियो, ज्वार का बोडा गा लिया, फुटड़ी थाली ले ली, एसाम की चोली पेर ली, लोगी कना तान ली, ले गए चाल पड़ी। तो सुसरो कह तू चाल बधारा अपना बेटा बहु अपना है का। तो वह बधारने गई तो अच्छो आपके सोने को थाल बन गयो, सीप भरी डब्बी संदूरगी बन गई, एरा छो आपके जड़गो लोटो बन गयो, मोतियाँ आँखा बन गया। बार नाग गई तेने जद भी आँख खुली के बेटो तो तेरो ही है, देख तू तो ईशा ले ज्वार का बोडा नाली मो पानी के सोना सुंदर बन गई थाली तेरी अब देखूँ। तो बत्ती सौंधार छुट्टी तो चाम की चोली माँ करे, तीस साल वो बेटो हो गयो, जद भी दूध कठू आओ बहु गो और बेटे को मुँह धोड़ो हो गयो। कहले ससुराब लोग ही कना तपस्या करे, अर जे थारो बेटो है जो तो मैंने बधार लियो, थारो ना है तो मेरो तो आदमी है मैं तीन छोड़ूँ को नहीं है, अर मैं ये मैंने बनवास दे दियो मैं चलिया जावांगा। कह ना बेटी मैं तो तेने छोड़ूँ को नहीं, तू सतगी है मेरे बेटो सरजीवन कर लियो, अर आ ना बधारेगी तो मैं बधार छू बेटा मैं काट छू थार टीको। तो फिर सासू है जकी मांगा टीको काढ़ियो, आरती करी बधार गए ले गई। ले भई मेरे बेटो सरजीवन हो गयो, कह मेरी बहु ने चौथ माता को सिराप हो, अब कोई दिन में चांद ना उगाइयो, बिना चांद उगे भोग ना लगाइयो, अर्घ ना लगाइयो, चौथ माता का व्रत करो। तो सुपूर्ण चांद देखे सिर्फ चांद नहीं अर्घ लगा गए अर भोग लगाइयो। तो ओ भाई चौथ है इंगो व्रत रखो तो ए मरेड़ा ही सरजीवन हुए तो सुहाग भाग लंबो रहे, सुहागो ही व्रत ओ है बेटा राखना चाहिए। तो वो भाई कहता ने सुनता ने कारा देता ने सब ने चौथ माता टूटनी चाहिए, सारा को सुहाग भाग बने रखना चाहिए। राम राम बेटा मेरी कहानी ताना अच्छी लागे, शेयर करियो लाइक करियो, मेरे चैनल सगे थी जुड़ियो, मेरी कहानी सुनियो, सोनी प्रेम व्रत राखियो, एर कहानी सुनियो मेरी। राम राम।